दोस्तों जबलपुर आए हो और भेड़ाघाट नहीं आए हो तो कहीं नहीं आए हो आप। जबलपुर आइए और भेड़ाघाट घूमिए। देखिए धुआंधार विहंगम दृश्य धुआंधार का ये देखिए आप। ऐसा लग रहा है मानो पानी में फैन ही फैन हो। लेकिन मां नर्मदा माई का ये स्थल भेड़ाघाट धुआंधार फॉल के नाम से जाना जाता है। जब भी जबलपुर आएँ तो आप ज़रूर आइए। खासकर ठंड के मौसम में देखने में काफ़ी सुंदर दृश्य दिखाई देता है। देखिए आप।